जाओ जाओ। नमस्कार जय जगन्नाथ मोर ट्रिप टूर रे आपन को स्वागत। तो आम ट्रिप टूर रे आम आज पहुँची जाइचु खसड़ा वाटरफॉल पहुँची जाइचु। तो आम टीम गाधाबाधा करेंगे वाटरफॉल गाधाबाधा कर एंजॉय करवा। मुझे गाधेक आसी भाई होटेल गाधेक पलि आसली कहीं झड़ा पे गाधे ठंडा धर तो मुझे गाधेक पलि आसी। तो बाकी आम टीम मेम्बर सब गाधाबाधा करेंगे तो जीवा सी भी गाधाबाधा करे मुझे एंजॉयमेंट आपको कैप्चर करी देखी बेसी किसी ना खाली झरना टी अच्छी खाली बेसी ये ना डेवलपमेंट बेसी ना घसड़ा ओनली फॉर खाली घसड़ा और फिस्ट फिस्ट करेंगे से बेसी किसी देखा जिनस ना झरना टी बहुत से चलो जीवा देखिए टीम गाधेबे इच्छा हमारा टीम मेम्बर सब गाधेबे झरना एंजॉय करवा। आप एंजॉय करूँ प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करें जमा भी भूलेंगे। आगू आउ बहुत बहुत जिनस अच्छे देखार सेकेंड ट्रिप है थर्ड ट्रिप रही चलते जी देखिए वाटरफॉल बेसी किसी ना